गुड मॉर्निंग। कल हमने हर्ट कार्डियक साइकिल कंप्लीट किया था। उसमें मैंने आपको बताया था क्या था कार्डियक साइकिल, कि एक हार्ट बीट में मतलब जब हार्ट ने एक बार बीट किया पूरा, तब उसमें क्या क्या इवेंट्स आए, वही हमारी क्या होती है, कार्डियक साइकिल होती है। वही हमारी क्या होती है, कार्डियक साइकिल होती है। कितने मिनट की थी ये? 0.8 सेकंड की होती है। ये कितने मिनट की होती है? 0.8 सेकंड की। इसका मतलब ये हुआ कि हार्ट 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है? 72 टाइम्स बार बीट करता है। तो एक कार्डियक साइकिल कितनी चलती है? 1 मिनट में 72 टाइम्स चलती है। और क्या क्या इवेंट्स थे इसमें? सबसे पहले एओर्टा जो रहते हैं, एओर्टिक सिस्टोल होता है। मतलब एओर्टा क्या होता है, सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू कर देता है। इसके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ब्लड कहाँ पे रहता है, ब्लड यहाँ फ्लो कर, ब्लड जो रहेगा वो वेंट्रिकल में फ्लो होना शुरू हो जाएगा। ठीक है। फिर उसके बाद जब पूरा ब्लड यहाँ पर आ जाएगा तब वेंट्रिकुलर क्या हो जाएंगे, फिर आएगा वेंट्रिकुलर सिस्टोल। मतलब वेंट्रिकुलर है वो सिकुड़ना शुरू होंगे। जब ये सिकुड़ना शुरू होंगे तो इसको तो बंद करना पड़ेगा ताकि ब्लड इधर ना जा पाए। ठीक है। और इसको ओपन करना पड़ेगा ताकि ब्लड इधर जा सके, ताकि पल्मोनरी आर्टरी से तो ऑक्सीजनेटेड होने के लिए वो लंग्स में जा सके, और ये जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये एओर्टा से पूरे शरीर में जा सके। ठीक है। तो ये हमारे पास जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होता है तब क्या होता है कि ये क्लोज होते हैं। क्या क्लोज होते हैं? एवी वॉल्व ये क्लोज होते हैं। और क्या ओपन होता है? सेमी लूनर वॉल्व ओपन होता है, यहाँ से चला जाता है। फिर थर्ड कंडीशन थी हमारे पास वेंट्रिकुलर डायस्टोल और जॉइंट डायस्टोल। वेंट्रिकुलर डायस्टोल मींस क्या होगा कि वेंट्रिकुलर अब रिलैक्स मोड पे आ रहे हैं। क्या हो रहे हैं अब? ये रिलैक्स मोड पे आ रहे हैं। जब ये रिलैक्स मोड पे आएंगे तब क्या होगा कि भाई ब्लड वापस इधर ना आ जाए, क्योंकि ये का तो क्या होगा, ये तो अब एक्सपांड होना शुरू हो गया ना, तो यहाँ पे सरफेस एरिया ज्यादा और इधर ये पतला एरिया है, तो ब्लड का प्रेशर इधर भी तो बन सकता है ना। तो इसीलिए इनको बंद करना है। तो डायस्टोल वाली कंडीशन होगी तब सेमिलुनर वॉल्व इनको तो बंद करना रहेगा। और जो एवी वॉल है ये हमारे पास यहाँ पे ओपन हो जाएगी, क्योंकि रिलैक्सेशन मोड पे क्या होता है, अब खून वापस इसमें भरता है। ठीक है। राइट एट्रियम में वेना केवा पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आकर राइट एट्रियम को देगी, और इधर पल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेफ्ट एट्रियम में देगी। ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर ये सारे इवेंट मैंने कल आपको समझा दिए थे। अब आप आज देखते हैं कि इन कुछ हर्ट साउंड भी प्रोड्यूस होती है। क्या होती है? कुछ हर्ट साउंड्स प्रोड्यूस होती है। ये हर्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है? प्रोड्यूस बाय क्लोजर ऑफ कार्डियक वाल्व। जो वाल्व हम क्लोज कर रहे हैं इनकी वजह से, या फिर जो ब्लड का टर्बुलेंस फ्लो होता है तो इसकी वजह से कुछ साउंड्स प्रोड्यूस होती है। किसकी वजह से क्या होती है? साउंड प्रोड्यूस होती है। इनको क्या बोलते हैं? हर्ट साउंड्स बोलते हैं। इनको क्या बोलते हैं हम? हर्ट साउंड। मतलब वाल्व के बंद होने की वजह से और ब्लड के टर्बुलेंस फ्लो होने की वजह से जो हर्ट साउंड सुनाई देती है, वो हमारे पास क्या है कि जो नॉर्मली तो हमें फिजियोलॉजिकली देखें तो नॉर्मली दो ही हर्ट साउंड होती है। एक होती है S1, एक होती है S2। क्या होती है? एक S1 होती है, एक होती है S2। अब S1 क्या होती है देखते हैं। S1 पहला हर्ट साउंड है, इसको लब बोलते हैं। कैसे डिनोट करते हैं? लब, लब सी आवाज आती है, लब। अब ये कब होता है? जब एवी वॉल क्लोज होती है। और एवी वॉल कब क्लोज होती है? जब वेंट्रिकुलर सिकुड़ना शुरू करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू करेंगे, तो प्रेशर बनेगा, तो ब्लड वापस बैक ना जाए। ब्लड वापस बैक ना जाए तो हम क्या करते हैं, इनको बंद कर देते हैं ताकि ब्लड इधर तो नहीं जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए। तो एवी वॉल में ये क्या होती है? ये तो ट्राइकस्पिड वॉल होती है और ये होती है मिट्रल वॉल। तो ट्राइकस्पिड वॉल, मिट्रल वॉल, ये क्या है? एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल। एट्रियम और वेंट्रिकुलर के बीच की वॉल। जब ये बंद होती है तब पहला हर्ट साउंड लब साउंड सुनाई देता है। और कब होगा ये? वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पे शुरू होगा। इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी? ये लो पिच मतलब ये गहरा और भारी होता है। कैसा होगा ये? गहरा और भारी होता है। मतलब पतला नहीं होता, मोटा होता है, भारी सा होता है, और लॉन्ग ड्यूरेशन चलता है। तो एल से याद कर लो, लब वाला है ना, एल मतलब पहला, लब वाला, तो इसमें एल ही आएगा। एक एल का मतलब क्या होगा? लो पिच होगा, और एक एल का मतलब होगा लॉन्ग डायरेक्शन। तो आपको ऐसे याद हो जाएगा, लब एल एल, लब एल एल, लब एल एल। तो ल से अपने पास लो पिच लॉन्ग ड्यूरेशन हो जाएगा। ठीक है। और ये हमें अपेक्स वाले एरिया, मिडल एरिया पे बहुत अच्छे से सुनाई देगा। 5 ऑस्कल्टेशन एरिया होते हैं जो मैं लास्ट में एंड में आपको बताऊंगी। ठीक है। क्लिनिकल इंपॉर्टेंस क्या है इसकी? नॉर्मल तो ये लब सुनाई देता है, पर अगर कुछ दिक्कत हो जाती है, कुछ गड़बड़ हो जाती है, जैसे गड़बड़ क्या होगी, क्योंकि यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पर ये वॉल बंद हो रही है ना, जो एवी वॉल है ये बंद हो रही है। ठीक है।
तो ये बंद हो रही ना, तो हो सकता है कि मान लो कि ये क्या हो जाए, इनमें स्टीनोसिस हो जाए। स्टीनोसिस मतलब क्या होगा कि नेरोइंग हो जाए, ये है ना, इनकी वॉल है ये नेरो हो जाए, ठीक है। तो ये सही से हमारे पास क्या होगा, बंद नहीं हो पाए या फिर सही से ओपन नहीं हो पाए, है ना, सही से ओपन नहीं हो पाए, सही से बंद नहीं हो पाए। और मिट्रल रीगर्जिटेशन में क्या होगा कि ये सही ओपन हो रहा है ना, पर सही से पूरा ओपन नहीं हो रहा, मतलब कुछ ना कुछ इसमें जगह रह जाएगी। तो ये क्या होता है, मिट्रल रीगर्जिटेशन। ये मैं अभी आपको मरमर में पूरा अच्छे से कंप्लीटली समझाऊंगी। यहाँ पर समझ में नहीं आया तो इसको 2 मिनट होल्ड करके रखो, अभी अपन इसके बाद वहीं पर चलेंगे। अब सेकंड हर्ट साउंड होता है डब साउंड। क्या होता है, पहला था लब, लब कैसा था, एल एल, लो पिच लॉन्ग ड्यूरेशन का था। अब ये डब साउंड। अब डब साउंड कब होगा कि भाई अब इनको भी तो बंद करना पड़ेगा ना, जब ये रिलैक्स वाली पोजीशन पे आएंगे। कौन रिलैक्स आएगा, जब ये वेंट्रिकुलर हमारे पास यहाँ पे जब ये रिलैक्स होंगे, तो हो सकता है ये ये वेंट्रिकुलर रिलैक्स हो जाएंगे, तो हो सकता है कि ब्लड वापस इधर आ जाए, है ना। तो अपन को इधर नहीं आने देना है, क्या नहीं आने देना है, इधर नहीं आने देना है। तब इनको क्या करना पड़ेगा, हमें बंद करना पड़ेगा। तो ये सेमिलुनर वॉल है, ये क्लोज होते हैं। तो इसमें ये एओर्टिक, क्योंकि एक तो एओर्टा में जाता है पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, ताकि लंग्स में ऑक्सीजनेटेड हो सके, और एक एओर्ट ये पल्मोनरी आर्टरी और एक एओर्टा में जाता है कि ये पूरे शरीर को मिल सके, ठीक है। तो जब ये क्लोज होती है तब हमें सेकंड हर्ट साउंड सुनाई देता है, वो क्या होता है, डब होता है। और ये कब होगा, जब वेंट्रिकुलर रिलैक्स होंगे, तब भी तो ये क्लोज होंगे ना। कब कब क्लोज होते हैं, जब ये वेंट्रिकुलर रिलैक्स वाली पोजीशन पे होते हैं, ठीक है। ये क्या होती है, हाई पिच। उसका उल्टा कर लो, बस एक चीज याद करो, लब एल एल, लब क्या है, एल एल। तो डब अपने पास ही अपने आप ही ये क्या हो जाएगा, लो पिच है ना, तो ये हमेशा हाई पिच हो जाएगा। ये लो ड्यूरेशन, लॉन्ग ड्यूरेशन है, तो ये शॉर्ट ड्यूरेशन हो जाएगा, मतलब इसका उल्टा। तो आपको बस लब एल एल याद करना है ना, क्या याद करना है, लब एल एल। लब जो रहता है लो पिच का और लॉन्ग ड्यूरेशन का, जबकि जो डब रहता है वो हाई पिच का और शॉर्ट ड्यूरेशन का रहता है। ये बेस ऑफ द हर्ट के अच्छे से सुनाई देता है, बेस्ट ईयर एट द बेस ऑफ द हर्ट जो रहता है वहां पर अच्छे से सुनाई देता है। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग मीन्स क्या होता है कि नॉर्मल डब सुनाई दे रहा है, पर कुछ जैसे आपने बहुत गहरी सी सांस ले ली, तो ये बेचारा क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाएगा, 2 भागों में टूट जाएगा, मतलब डब डब डब, मतलब बीच में गैप आ जाएगा, स्प्लिट हो जाएगी, ठीक है। तो ये इंस्पिरेशन के टाइम पे होता है। या फिर पल्मोनरी वाल्व है वो डिले, मतलब वो क्लोज सही से नहीं हो पाएगी, मतलब जो पल्मोनरी वाल्व है, ये वाली वाल्व है, अगर ये सही से क्लोज नहीं हो पाएगी, तब हमें स्प्लिटिंग सुनाई दे सकती है। तो मैंने 2 साउंड पढ़ा है, S1 ये कब शुरू होता है, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल क्लोज होती है, तब पहला साउंड लब सुनाई देता है। S2 डब कब सुनाई देता है, जब ये एओर्टिक या पल्मोनरी वॉल सेमिलुनर वॉल क्लोज होती है, तब ये सुनाई देता है। लब तो एल एल होता है, मतलब लो पिच लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है, और ये इसका उल्टा हाई पिच और शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है, ठीक है। अब देखो थर्ड कंडीशन क्या आती है कि जब वेंट्रिकुलर रिलैक्स वाले मोड पे आते हैं, जब वेंट्रिकुलर रिलैक्स रहते हैं, तब क्या होता है कि वेंट्रिकुलर भी रिलैक्स हो जाते हैं और एट्रियम भी क्या होते हैं, रिलैक्स वाली पोजीशन पे होते हैं। और ये जॉइंट डायस्टोल वाली कंडीशन होती है। और इसी टाइम पे क्या होता है कि वेना केवा पूरे शरीर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ला करके कब देता है, राइट एट्रियम को देती है। किसको देती है, राइट एट्रियम को। और पल्मोनरी वेन है वो क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड ला करके लेफ्ट एट्रियम को देती है। और इसी टाइम पे क्या होता है कि ये वॉल ओपन रहती है, ताकि यहाँ पर प्रेशर से ब्लड आता है ना, तो थोड़ा बहुत ब्लड है ना वेंट्रिकुलर में भी भर जाए, किसमें भर जाए, वेंट्रिकुलर में। और फिर बाद में जब कॉन्ट्रेक्शन होंगे ना एट्रियम, तब कंप्लीट पूरा 20 से 30% इसमें कंप्लीट आ जाए, ठीक है। तो देखो थर्ड साउंड क्या होता है कि जो हमारी ये जो एवी वॉल है ये ओपन रहती है ना, तो जब रिलैक्स वाली कंडीशन है, सारे ये एट्रियम भी रिलैक्स है, वेंट्रिकुलर भी रिलैक्स है, तब उसी टाइम पे ब्लड आता है एट्रियम के पास, तो वो एवी वॉल है ना ओपन रहती है, तो ब्लड किस में आता है, वेंट्रिकुलर में भी आता है, मतलब दोनों में ही ब्लड आता है। एट्रियम में ज्यादा आता है और थोड़ा बहुत वेंट्रिकल में भी चला जाता है। तो जब जब जैसे यहाँ पे ब्लड आता है, तो ब्लड का घश है ना एकदम से नीचे भी जाता है, तब हमें थोड़ा सा हर्ट साउंड तीसरा भी सुनाई देता है। कब होता है ये हर्ट साउंड थर्ड, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से होता है। और ये कब होता है, अर्ली डायस्टोल, जब सारे रिलैक्स वाली पोजीशन पे रहते हैं, ठीक है। ये नॉर्मली चिल्ड्रन और यंग अडल्ट में ही सुनाई देता है, ओल्ड एज में ये सुनाई नहीं देता। ये चिल्ड्रन और यंग अडल्ट इन्हीं में ही सुनाई देता है। और ये एबनॉर्मल किस में होता है, हार्ट फेलियर में। हार्ट फेलियर होता है तब यहाँ पर, क्योंकि हार्ट ने काम करना बंद कर दिया, तो ओपन क्लोज, ये वाल ओपन क्लोज कुछ भी नहीं होगी, तो ब्लड आ रहा है इधर जा रहा है, ब्लड आ रहा है इधर जा रहा है। तो ये एबनॉर्मल किस में होता है, हार्ट फेलियर में। और नॉर्मली ये चिल्ड्रन और यंग एडल्ट्स में पाया जाता है हर्ट साउंड 3। नॉर्मल तो S1 और S2 ही रहते हैं, पर S3 भी हमें थोड़ा सा सुनाई दे सकता है,
ठीक है। तो अब हमने क्या पढ़ा देखो, S1 कब होता है, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल क्लोज होती है तब, और वो कब क्लोज होती है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब सिकुड़ना शुरू कर देते हैं, ठीक है। कहाँ पर बेस्ट सुनाई देता है, अपेक्स पे ये बेस्ट सुनाई देता है। S2 क्या होती है, सेमी लूनर वॉल क्लोज होती है तब। सेकेंड हर्ट साउंड कब सुनाई दिया था, जब हमने सेमी लूनर वॉल को क्लोज किया था। और ये कब होता है, जब डायस्टोल, जब वेंट्रिकुलर क्या आते हैं, रिलैक्स पोजीशन पे आएंगे तो बोलेंगे भाई इधर वाली तो बंद करो वरना वापस बैक फ्लो हो सकता है, इसलिए इनको अर्ली स्टार्ट डायस्टोल होता है तब ये बैक्स पे सुनाई देता है। फिर उसके बाद हमारे पास यहाँ पे देखते हैं कि S3 क्या होता है, रैपिड फिलिंग मतलब थोड़े से वेंट्रिकल की फिलिंग होती है, ये भी अर्ली डायस्टोल में सुनाई देती है और अपेक्स में होता है, ठीक है। तो आपको मैंने वाइवा पॉइंट में क्या पूछा, अगर वाइवा में आपसे पूछ लेंगे तो मैंने क्या बोला था कि लब लब का क्या याद करोगे, LL याद करो, है ना। लॉन्गर लो पिच लब साउंड S1 वाला, इसी का उल्टा बस एक याद कर लो, S2 इसका उल्टा होता है, ये शॉर्टर होता है, हाई पिच होता है, ठीक है। और S2 की स्प्लिटिंग कब होती है, जब अपन ने बहुत गहरी सांस ली तो ये स्प्लिट हो जाता है, मतलब डब डब मतलब डब में स्प्लिटिंग मतलब दो बार साउंड सुनाई दे सकते हैं अपन को। अब एक इसके बाद चलते हैं अपन मरमर्स। मरमर्स क्या होते हैं, है ना, ये हर्ट साउंड नहीं होते हैं। मरमर क्या होता है कि ब्लड का टर्बुलेंट फ्लो, मतलब जैसे अगर पाइप में से पानी जा रहा है, ये नॉर्मल पानी जा रहा है तो आवाज नहीं आती है, पर आपने इसको पतला कर दिया, इस पाइप को, है ना, इस पाइप को पतला कर दिया तो एकदम से टर्बुलेंट ब्लड फ्लो की आवाज, पानी की आवाज आने लगती है ना, वैसे ही ब्लड फ्लो की भी आवाज आती है। अब वो आवाज कैसे कैसे आती है वो देखते हैं, ठीक है। ये दोनों हर्ट साउंड तो आपको अच्छे से क्लियर है ना। अब अपन हर्ट मर्मर्स पढ़ते हैं। हर्ट मर्मर क्या है कि एबनॉर्मल हर्ट साउंड है। कौन से साउंड है, एबनॉर्मल, मतलब नॉर्मली सुनाई नहीं देते हैं पर एबनॉर्मली कब सुनाई देते हैं, ड्यू टू टर्बुलेंट ब्लड फ्लो इन द हर्ट और ग्रेट वेसल, जो हमारी ग्रेट वेसल बड़ी वेसल्स या हर्ट में ब्लड का टर्बुलेंट फ्लो होता है ना, तब हमें ये सुनाई देते हैं। अब वो टर्बुलेंट फ्लो क्यों होता है, नॉर्मली तो ब्लड स्मूथली चलता है ना, पर वो टर्बुलेंट क्यों हो जाता है, कुछ ना कुछ दिक्कत तो हो सकती है। अब दिक्कत क्या हो सकती है, या तो स्टीनोसिस हो सकती है, मतलब पतला, जो हमारी वॉल है ये वाली वॉल, है ना, ये जब ओपन होगी, है ना, जब ये क्या होगी हमारे पास यहाँ पे ओपन होगी, तो ये क्या हो सकती है कि पतली इस तरीके से ओपन हो, मतलब ऐसे ऐसे ओपन होना है इसको, पर मान लो ये ऐसे ओपन हो गई तो, है ना, तो इसमें बस थोड़ा सा ही सरफेस एरिया बचा ना, जैसे यहाँ पर इतना सरफेस एरिया देना था उसको इतना ही हुआ, तो नेरो मतलब वॉल का क्या होना, पतला हो जाना, ठीक है, वॉल का क्या होना, पतला हो जाना, स्टीनोसिस में नेरो हो जाना। और रीगर्जिटेशन मतलब इनसफिशिएंट, रीगर्जिटेशन मतलब क्या होता है, इनसफिशिएंट मतलब वीक हो जाना, जो हमारी वॉल है वो वीक हो जाएगी, क्या हो जाएगी, वो वीक हो जाएगी। और वीक हो जाएगी तो क्या होगा कि बंद करते टाइम पे पूरी तरीके से बंद नहीं होगी, क्या नहीं होगी, पूरी तरीके से बंद नहीं होगी। रीगर्जिटेशन मतलब वीक हो जाना, पूरी तरीके से बंद नहीं होगी, तो वापस बैक फ्लो ऑफ द ब्लड हो सकता है। अच्छे से बंद नहीं हो पाई तो जैसे प्रेशर बना तो बैक फ्लो ऑफ द ब्लड हो सकता है, ठीक है। मतलब जैसे इसको बंद होना था यहाँ पर, है ना, जब हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू करते हैं तब ये क्या होती है, बंद होती है, तो ये वीक हो गई है, ये क्या हो गई, वीक हो गई, तो सही से बंद नहीं हो पाई, तो कुछ ना कुछ गैप इनमें रह गया है, क्या रह गया इनमें, इनमें कुछ ना कुछ गैप रह गया है, तो वापस बैक फ्लो ऑफ द ब्लड हो सकता है, ठीक है। और जब वो बैक फ्लो होगा तो वो क्या होगा कि वो भी पतले सी जगह से जाएगा तो टर्बुलेंट ब्लड फ्लो होगा, तब हमें एबनॉर्मल हर्ट साउंड सुनाई देगी, ठीक है। तो स्टेनोसिस में क्या हो सकता है कि किस किस की स्टेनोसिस हो सकती है, एक मिट्रल स्टेनोसिस और एक एओर्टिक स्टेनोसिस। मिट्रल हमने कहाँ देखी थी, देखो ये होती है हमारे पास यहाँ पे, इसको बोलते हैं मिट्रल वाल, क्या बोलते हैं इसको, मिट्रल वॉल बोलते हैं, ठीक है। और यहीं पर ये क्या है, एओर्टिक वाली है ना, ये है मिट्रल वॉल और यहीं पर ये एओर्टिक, है ना। तो अगर मान लो इनका पतला हो जाना, ठीक है ना, स्टेनोसिस इनका पतला हो जाना, तो पतले से ब्लड कैसे जाएगा, एकदम फ्लो नहीं बैठेगा ना, तो इसको बोलते हैं स्टीनोसिस, ठीक है। और रीगर्जिटेशन मतलब क्या होगा कि वीक हो गई तो सही से बंद नहीं हो पा रही, मतलब ऐसे बंद होना था उसको, ऐसे बंद होना था ना, पर वो क्या कर देती है, थोड़ा सा गैप छोड़ देती है, तो वापस ब्लड फ्लो हो सकता है, ठीक है। तो मिट्रल रीगर्जिटेशन और एओर्टिक रीगर्जिटेशन, ये तो हमने इनकी डेफिनेशन देखी। अब ये कब होता है वो देखते हैं। अब सिस्टोलिक मतलब अब यहाँ पर इवेंट देखते हैं कि सिस्टोल होना, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है मतलब वेंट्रिकुलर सिकुड़ना शुरू होता है, तब वो क्या बोलता है, तब वो बोलता है कि भाई एवी वॉल आप क्या हो जाओ, बंद हो जाओ, है ना। एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल को तो बोलता है कि आप क्या हो जाओ, बंद हो जाओ। देखो यहाँ पर मैं आपको डायग्राम भी साथ में लगा देते हैं अपन।
ठीक है। अब देखो, तो जब वेंट्रिकुलर जब सिस्टोल होना शुरू करता है तब ये वाली चीज तो बंद होती है ना, तो ये मिट्रल वॉल क्या होगी, बंद होगी। ठीक है। और ओपन क्या होता है, सेमिलुनर वॉल जो रहती है, एओर्टिक वॉल, ये क्या होती है, ओपन होती है। ठीक है। तो एवी तो बंद होती है ना। और जो एओर्टिक वॉल जो रहती है ना, एओर्टिक वॉल, ये क्या होती है, ओपन होती है। ठीक है। तो मान लो बंद सही से ना हो पाए, ठीक है, क्या हो, बंद सही से ना हो पाए, तो मैंने क्या बोला था कि वो अगर ऐसे कंप्लीटली बंद ऐसे होती है, ठीक है, पर वो वीक हो गई बेचारी, तो कंप्लीटली बंद नहीं हो पाएगी, मतलब वीक हो गई तो इनसफिशिएंट, कुछ ना कुछ रास्ता खुला हो जाता है, तब वापस क्या होता है, बैक फ्लो ऑफ ब्लड होना शुरू हो सकता है, तब वो होता है रीगर्जिटेशन। तो इसमें क्या होगा, मिट्रल का तो रीगर्जिटेशन होगा। ठीक है, मिट्रल का तो क्या होगा, इसका तो रीगर्जिटेशन। और एओर्टिक वॉल को ओपन होना है, और वो ऐसे ओपन होना है, ठीक है, पर वो बेचारी क्या होगी, उसमें नैरोइंग हो जाएगी, मतलब स्टेनोसिस, पतली, तो पतली नैरोइंग मतलब इतना ओपन होगी, तब इसमें क्या होगा, तब भी तो टर्बुलेंट ब्लड फ्लो होगा। तो आपको याद करना है कि सिस्टोलिक में तो एमआर और एएस होता है। आपको सिस्टोलिक के इवेंट याद करने हैं। सिस्टोलिक में एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल बंद होती है, मतलब हमारे पास जो मिट्रल वॉल रहेगी वो तो क्या होगी, बंद होगी, है ना। यहाँ पर मैं क्या बोल दूं कि मिट्रल वॉल जो रहेगी वो क्या हो जाएगी, मिट्रल वॉल को बंद होना है, पर वो सही से बंद नहीं हो पाएगी, इसलिए रीगर्जिटेशन हो जाएगा, मिट्रल रीगर्जिटेशन। और एओर्टिक एओर्टिक वॉल को ओपन होना है, इसको क्या होना है, हमारे पास यहाँ पे ओपन हो रहा है, सही से ओपन नहीं हो पाएगी, इसको ओपन होना है पर ये सही से ओपन नहीं हो पाएगी, पतला स्टिनोसिस हो जाएगी इसमें, तो ये हो जाएगा एओर्टिक स्टिनोसिस। तो सिस्टोलिक में आपको एम आर ए एस याद रखना है, सिस्टोलिक में क्या करना है, एम आर ए एस याद रखना है। अब इसी का उल्टा डायस्टोलिक में होगा। डायस्टोलिक में क्या होता है कि ये तो ओपन होती है, ठीक है, ये क्या होती है, ये ओपन होती है, और इनको क्या होना है, क्लोज होना है। ठीक है। तो जो ओपन होगी वो सही से ओपन नहीं हो पाएगी, पतले से ओपन हो जाएगी, तो उसको बोलते हैं मिट्रल स्टेनोसिस। और जो है ना, जिसको क्या बोलते हैं, और जिसको बंद होना है वो सही से बंद नहीं हो पाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, वापस बैक फ्लो ऑफ द ब्लड करवाएगा, तो ये एओर्टिक रीगर्जिटेशन। तो इसमें तो हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पे देखो, ये तो हो जाएगा, मैं वापस फिर से बता देती हूँ। ये तो हो जाएगा एम आर ए एस, मिट्रल रिगर्जिटेशन ए एस। और इसी का ये उल्टा कर लो, इसका जहाँ पर पहले एम आर था वहां पर पहले एम एस कर लो, और जहाँ पर ए एस था वहां पे ए आर कर लो। बस आपको इवेंट याद करने हैं कि सिस्टोल में क्या होता है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है तो वो एट्रोवेंट्रिकुलर वॉल को बंद करता है, मतलब मिट्रल वॉल तो बंद होगी, और सेमिलुनर वॉल को क्या करना रहता है, उसको ओपन करना रहता है। सेमिलुनर वॉल को उसको क्या करना है, ओपन करना है। तो वो क्या करेगा, ये जो बंद है वो सही से बंद नहीं हो पा रहा, तो वो क्या होता है कि वापस बैक फ्लो ऑफ द ब्लड जा सकता है, तो इसी को बोलते हैं रीगर्जिटेशन। वीक हो जाती है, मतलब वो सही से बंद नहीं हो पाई, वीक हो गई, तो रीगर्जिटेशन हो सकता है। तो सिस्टोल के टाइम पे किसका रीगर्जिटेशन होगा, मिट्रल का, ये जो मिट्रल वॉल है इसका रीगर्जिटेशन होगा, और इसको ओपन होना है। ठीक है। वेंट्रिकुलर में क्या होगा, क्योंकि ब्लड इधर नहीं भेजना है, ब्लड इधर भेजना है ना, तो ब्लड इधर भेजना है ना, तो हम क्या करेंगे कि ये सही से ओपन नहीं हो पाई है, तो ये क्या होती है, स्टीनोसिस, ये क्या हो जाएगी, स्टीनोसिस। इसलिए एम आर ए एस तो किसमें, सिस्टोलिक इसमें है, और डायस्टोलिक में इसका उल्टा हो जाएगा। ठीक है। तो ये है मर्मर, सिस्टोलिक मर्मर और डायस्टोलिक मर्मर। ये किसकी वजह से हो सकता है, या तो नेरो होने की वजह से या फिर बैकवर्ड की वजह से। ठीक है। तो एम आर ए एस सिस्टोलिक मर्मर, डायस्टोलिक मर्मर में एम एस और ए आर। ठीक है। कुछ हमारे कॉन्जेनाइटल डिफेक्ट की वजह से भी होता है। कॉन्जेनाइटल डिफेक्ट मतलब क्या है कि जब जो फीटल सर्कुलेशन होता है उसमें क्या होता है कि हमारी तरह नहीं होता कि एओर्टा से चला गया फिर लंग्स में जाता है, उस टाइम पे लंग्स फंक्शनल नहीं होते, इसीलिए कुछ ना कुछ गैप होता है, जैसे एट्रियम और वेंट्रिकुलर के बीच में सेप्टम होता है, इसको क्या बोलते हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम। और वेंट्रिकल्स के बीच में भी होता है, जिसको बोलते हैं अपन डक्टेरिस, है ना, तो इनके बीच में भी ये गैप होता है। ठीक है। तो क्या होता है कि जब हमारा बर्थ हो जाता है उसके बाद तो ये ना क्या हो जाते हैं, ऑलमोस्ट बंद हो जाते हैं, पर मान लो किसी के ये ओपन रह जाते हैं, तब हमें क्या होता है कि ब्लड है ना, एट्रियम से ये राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में चला जाता है, ठीक है, या फिर राइट वेंट्रिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है। तो ये क्या है, कॉन्जेनाइटल डिफेक्ट, है ना। जैसे वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकल के सेप्टा के बीच में डिफेक्ट, या फिर पेटेंट डक्टेरियोसिस, इनकी वजह से क्या होता है कि ब्लड है ना इधर से इधर। पेटेंट डक्टेरियोसिस में क्या होता है कि जैसे ये एओर्टा है और ये हमारी पल्मोनरी वेन है, ठीक है, पल्मोनरी वेन कहाँ पे लेके जा रही है, ये लेके जा रही है
पल्मोनरी आर्टरी है, सॉरी, ये कहाँ पे लेके जानी है, इसको लंग्स के पास लेकर के जाना है ताकि ऑक्सीजनेटेड हो सके। और एओर्टा कहाँ पे लेके जा रही है, पूरे शरीर में, ताकि पूरी बॉडी को ब्लड मिल सके। तो जब हम बच्चा एम्ब्रियो फीटस वाली कंडीशन में थे तब तो लंग्स फंक्शन नहीं होते, इसलिए उस टाइम पे क्या होता था, जो पल्मोनरी आर्टरी वाला ब्लड है वापस वो कहाँ पे जाता था, एओर्टा में जाता था। तो यहाँ पर भी रहता था डक्ट एथेरोसिस, ठीक है। तो ये क्या होते हैं कि ये जब अपन बड़े होते हैं तब ये बंद हो जाते हैं सारे ये जो सेप्टल होते हैं ये बंद हो जाते हैं, पर किसी में एबनॉर्मली ओपन रहते हैं, तो इनकी वजह से क्या होता है कि ब्लड अपोजिट डायरेक्शन में जहाँ पर नहीं जाना चाहिए वहां पे फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो वो भी क्या होता है, कंटिन्यूअस मरमर सुनाई देती है हमें, तब हमें क्या सुनाई देती है, कंटिन्यूअस मरमर, क्योंकि ये सेप्टल डिफेक्ट होते हैं, ठीक है। पेटेंट डक्टिस आर्टेरियोसिस, ठीक है। तो ये हो गया, 3 वजह से हो सकता है हर्ट मर्मर, या तो पतला हो जाए, वॉल्व पतला हो जाए, या फिर इतना वीक हो जाए कि वो सही से क्लोज ना हो पाए, या फिर कंजेनाइटल डिफेक्ट की वजह से, ठीक है। फिर हम लास्ट में देखते हैं कि 5 हमारे ऐसे होते हैं ऑस्कल्टेशन साउंड, मतलब हम स्टेथोस्कोप लगा के कहाँ कहाँ पर सुने साउंड को, है ना। जब कार्डियक साइकिल चलती रहती है तब साउंड कहाँ कहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, तो हमें स्टेथोस्कोप को उन्हीं जगह पे लगाना पड़ेगा। तो 5 एरिया होते हैं, जैसे एओर्टिक एरिया है ना, जहाँ पे एओर्टा रहती है, एओर्टिक एरिया, ठीक है। ट्राइकस्पिड एरिया, ये हमारे ट्राइकस्पिड एरिया है। फिर उसके बाद पल्मोनरी एरिया, मिट्रल एरिया, और लोअर लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, क्या है, लोअर लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। तो बस आप इनका बस नाम याद कर लो। कैसे याद करोगे, ATPM, ATPM, एओटिक एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया, पल्मोनिक एरिया और मिट्रल एरिया। ATPM, ATPM याद कर लो, क्या याद करो, ATPM। ये 5 हर्ट साउंड ऑस्कल्टेशन एरिया क्या है कि अपन को स्टेथोस्कोप यहाँ पर रखेंगे तो अपन को अच्छे से सुनाई देगा। एक यहाँ पर सुनाई देगा, एक यहाँ पर सुनाई देगा, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, ठीक है। तो ये 5 ऑस्कल्टेशन एरियाज होते हैं, ठीक है। तो याद हो गया। मरमर्स के लिए अगर सिस्टोलिक में जाना पड़ेगा तो MRAS याद करना पड़ेगा, और डायस्टोलिक में MSAR याद करना पड़ेगा। कॉन्सेप्चुअली जब आपको याद करना, सिस्टोल याद करते समझ जाना कि सिस्टोल में क्या इवेंट्स होते हैं। मिट्रल वॉल बंद होती है और सेमिलुनर वॉल मतलब एओर्टिक वॉल ओपन होगी। तो जो बंद है वो सही से बंद नहीं होना, तो ये क्या कहलाता है, रीगर्जिटेशन। मतलब बंद सही से नहीं हो रही, मतलब वीक हो जाएगी, और वीक होगी तो रीगर्जिटेशन में बैक फ्लो ऑफ द ब्लड, तो ब्लड का इसमें बैक फ्लो होगा, इसलिए यहाँ पे MR और ये AS है, और इसी का ही उल्टा इसमें है, ठीक है। ओके, चलो, अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको। फिर भी नहीं आया तो फिर आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, ओके।